और दोस्तों भारी बरसात हो रही है हमारे गांव में, हमारे क्षेत्र में, और पानी बहुत गिर रहा है। और गिरते पानी में दोस्तों भुट्टे सेक के खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो पानी बहुत गिर रहा है और हम भुट्टे सेक के खा रहे हैं, ये देख लो दोस्तों। तो और ये ककड़ी भी खा लो साथ में। तो मैंने सोचा कि ये कुछ खुशी के पल मेरे सब्सक्राइबर लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो ये देख लो दोस्तों, बारिश अच्छी खासी हो रही है हमारे घर के आसपास। और बरसात में दोस्तों ककड़ी भुट्टे खाने का कुछ मज़ा ही कुछ और होता है। तो आप सभी को राम राम दोस्तों, कैसे हो? आपके वहाँ पे पानी गिर रहा है या नहीं गिर रहा है? व्हाट्सएप पर मैसेज करके बता देना। और देख लो पानी अच्छा खासा गिर रहा है। और आप लोगों के लिए भुट्टे सेक रखे और साथ में ये उबली हुई मूंगफली और ये कच्ची मूंगफली, आपको क्या खाना है चूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी और नए दिन।